One of the greatest advances in modern technology has been the inventions of computer. They are widely used in industries and universities. Uses kya ho gaye? Ek to industries mein use hota hai, theek hai? And universities mein means for education purpose. Now there is hardly any sphere of human life. Any sphere means aisa koi part ya koi field of human life where computers have not been pressed into the service of man. Ki jahan pe kya hai computers ko nahi use kiya ja raha hai. Man ki service ke liye means humans ki uses ke liye. We are heading fast. Heading fast का मतलब क्या है? Move करना उस direction में. We are heading fast towards the day when a computer will be as much part of man's daily life as a telephone or a calculator. Computers are capable of doing extremely complicated work in all branches of learning. So that's all about computers. इस passage में. Have you read, students? Should I move to next slide? Okay. Now let's read this one also. They can solve the most complex mathematical problem or put thousands of unrelated facts in order. क्या क्या कर सकते हैं? Complicated mathematical problems को solve कर सकते हैं and unrelated facts को unrelated जो information है उसको order में लगा सकते हैं, means उसको proper data बना सकते हैं. These machines can be put to varied uses. Varied means different types of, बहुत सारे uses के लिए. For instance, instance mean example. They can provide information on best way to prevent traffic jams. This whole process. So the next paragraph is by which machines can be used to work for us has been called automation. So ये जो सारा what is automation means ये process जिससे machines क्या करती हैं humans के लिए काम करती हैं खुद से काम करती हैं. Okay? So this is automation. In the future, automation may enable human beings to enjoy more leisure time. So in future में क्या होगा इस automation की वजह से humans को क्या मिलेगा और ज़्यादा time मिलेगा relaxation का leisure time means relaxation time. Then they do today. The instruction of automation. Introduction of automation is bound to have important social consequences. But automation की वजह से क्या होगा? कुछ social consequences, कुछ और impacts भी आएंगे society पे. Have you read, students? Let's move to next one. Now there is another paragraph. Okay. Some years ago, an expert on automation. ठीक है, automation के कोई expert हैं, उनकी बात हो रही है अभी. Some years ago, an expert on automation. Sir Leon Bagrat, ठीक है, so he's a person. Sir Leon Bagrat pointed out that it was a mistake to believe that these machines could think. उन्होंने क्या बोला कि ये जो machines हैं, means ये computer हैं, ये नहीं सोच सकते हैं, ठीक है? They cannot think. There is no possibility that human beings will be controlled by machine. And उन्होंने क्या बोला कि human beings को कभी भी machine से control नहीं किया जा सकता है. Second thing. Though computers are capable of learning from their mistakes and improving on their performance, they need detailed instructions from human beings to operate. कि computers को क्या चाहिए? Detailed instructions चाहिए human beings से ताकि वो operate कर सके. Obviously, बिना human की help के, बिना instructions दिए, बिना कोई command दिए, computer काम नहीं कर सकता है. They can never, as it were, lead independent lives. तो जो computers क्या हैं? Independent life नहीं, humans की तरह independently काम नहीं कर सकते हैं. ओके ना ही वर्ल्ड को क्या कर सकते हैं रूल कर सकते हैं कि वर्ल्ड को ओवर पावर कर लें बाय मेकिंग डिसीजन ऑफ देयर ओन क्योंकि खुद से डिसीजंस नहीं ले सकते. सर लियोन ने और उन्होंने क्या बोला दैट इन फ्यूचर न्यू कंप्यूटर्स वुड बी डेवलप्ड व्हिच वुड बी स्मॉल इनफ टू कैरी इन पॉकेट्स. कितने छोटे कंप्यूटर्स डेवलप होंगे जो कि पॉकेट में फिट हो सकते हैं पोर्टेबल कंप्यूटर्स. ओके एंड द लास्ट पैराग्राफ इज स्टूडेंट्स ऑफ सेम पैसेज थोड़ा बड़ा है. ऑर्डिनरी पीपल मीन्स कॉमन पीपल would then be able to use them to obtain valuable information. कि फिर क्या कर सकते हैं लोग उनसे काफी ज्यादा valuable information के लिए use कर सकते हैं computers को. For example, computer could be plugged into national network and used like radios. For instance when example, people going on holidays could be informed about weather conditions. So weather conditions के बारे में लोग पता लगा सकते हैं computer से. क्या car drivers use कर सकते हैं routes के बारे में पता लगाने के लिए अगर traffic jam में फंस गए हैं. Then last paragraph is it will also be possible to make tiny translating machine. Tiny means very small. कि translating machines भी हम develop कर सकते हैं computers की help से. उससे क्या होगा जिन लोगों की same language नहीं है वो क्या कर सकते हैं एक दूसरे से बात कर सकते हैं बिना किसी difficulty के या फिर किसी foreign language को read कर सकते हैं. So this paragraph is all about computer its uses. Now let's move to question students. What is the greatest advancement in modern technology? Yes, write your answers in the chat box now.
आप दो तीन वर्ड्स ऐसे थोड़ा सा फ्रेजेस लिख सकते हो, पूरा सेंटेंस लिखना, आई नो इट वॉन्ट बी पॉसिबल. सो वट इज द ग्रेटेस्ट एडवांसमेंट इन मॉडर्न टेक्नोलॉजी? आकाश दीप करेक्ट आंसर. लेट्स फाइंड आउट इट्स आंसर फ्रॉम द पैराग्राफ स्टूडेंट्स. वैसे तो अभी तक आपको पता चल ही गया होगा. यस वेदांत करेक्ट आंसर, अनंत करेक्ट आंसर, आकाश दीप करेक्ट आंसर. सो द वेरी फर्स्ट लाइन ऑफ आवर पैराग्राफ यस आकाश दीप करेक्ट. यस रेस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स संतुष्ट करेक्ट आंसर. करेक्ट आंसर कंगना. सो स्टूडेंट्स जो बिल्कुल फर्स्ट लाइन है हमारी, वन ऑफ द ग्रेटेस्ट एडवांसेस इन मॉडर्न टेक्नोलॉजी हैज बीन इन्वेंशंस ऑफ कंप्यूटर. करेक्ट आंसर. सो दिस इज योर आंसर, इन्वेंशंस ऑफ कंप्यूटर. नेक्स्ट क्वेश्चन इज व्हाट कॉम्प्लिकेटेड वर्क्स आर कंप्यूटर्स कैपेबल ऑफ? व्हाट कॉम्प्लिकेटेड वर्क्स आर कंप्यूटर कैपेबल ऑफ? कंप्यूटर्स जो है कौन से कॉम्प्लिकेटेड कामों को कर सकते हैं, कैपेबल है उन कामों को करने के? क्वेश्चन नंबर टू, व्हाट कॉम्प्लिकेटेड वर्क कंप्यूटर्स आर कैपेबल ऑफ? यस फाइंड इट आउट. लुक स्टूडेंट्स ये आंसर, ज्यादा डिटेल में जाने की जरूरत ही नहीं है. लुक ये देखो, दे कैन सॉल्व द मोस्ट कॉम्प्लेक्स मैथमेटिकल प्रॉब्लम्स. ठीक है, ये काम कर सकते हैं, दे कैन सॉल्व कॉम्प्लेक्स मैथमेटिकल प्रॉब्लम्स और दे कैन पुट थाउजेंड्स ऑफ अनरिलेटेड फैक्ट्स इन ऑर्डर. सो दिस इज योर आंसर. यस आकाश जी, फर्स्ट एंड सेकेंड लाइन. ऑल राइट, क्या क्या कर सकते हैं? कॉम्प्लिकेटेड मैथमेटिकल प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकते हैं एंड बहुत सारा जो रॉ डेटा है उसको क्या कर सकते हैं, उसको एक इंफॉर्मेशन में चेंज कर सकते हैं. करेक्ट आंसर संतोष. क्वेश्चन नंबर थ्री, गिव एनी टू यूजर्स ऑफ कंप्यूटर्स. स्टूडेंट्स गिव एनी टू यूजर्स ऑफ कंप्यूटर्स, इट इज ऑल्सो इन योर पैराग्राफ. आप खुद से बता सकते हो, गिव एनी टू यूजर्स ऑफ कंप्यूटर्स. ओके इंडस्ट्रीज एंड यूनिवर्सिटीज मीन्स एजुकेशन. यस संतोष करेक्ट आंसर. देखो सेकेंड लाइन ही है यहीं पे, इट्स गिवन दे आर वाइडली यूज्ड इन इंडस्ट्रीज एंड इन यूनिवर्सिटीज मीन फॉर एजुकेशनल पर्पस. यस आकाश दीप करेक्ट आंसर. इजी सा पैराग्राफ है आपका, लॉन्ग है बट इट इज इजी. ओके क्वेश्चन नंबर फोर, डिफाइन ऑटोमेशन. डिफाइन ऑटोमेशन, आप मुझे लाइन नंबर भी बता सकते हो कि मैम दिस पैराग्राफ एंड दिस लाइन नंबर, वहां से भी आप मुझे आंसर बता सकते हो. व्हाट इज ऑटोमेशन एज पर द पैसेज? स्टूडेंट्स पैसेज में ही मिल जाएगा आपको इसका आंसर. यस वेदांत करेक्ट आंसर. लुक द होल प्रोसेस बाय विच मशीन्स कैन बी यूज टू वर्क फॉर अस. अस ये किसको रेफर कर रहा है? मीन्स ह्यूमंस को. सो द प्रोसेस बाय विच machines or machines means computers ki baat ho rahi hai. The process by which machines can be used to work for humans is called automation. Okay, so aisi technologies jinse kya hote hain, kaam khud ba khud ho jate hain, jahan pe human intervention ki zarurat kam se kam padti hai, humans ki zarurat kam se kam padti hai jab machines technologies ki help se khud hi kaam kar lete hain, that is called automation. Yes, this is the answer. Next question is, students, why can't computers lead independent lives or rule the world? Question number 5, why can't computers lead independent lives or rule the world? Independent lives kyun nahi jee sakte hain computers? Yes, question number 5.
करेक्ट आंसर आकाशदीप. क्या होगा इसका आंसर स्टूडेंट्स? लुक, दो कंप्यूटर्स आर कैपेबल ऑफ लर्निंग फ्रॉम द मिस्टेक्स एंड इंप्रूविंग ऑन देयर परफॉर्मेंस, दे नीड डिटेल्ड इंस्ट्रक्शंस फ्रॉम ह्यूमन बींग्स टू ऑपरेट. तो इसलिए क्या है, दिस इज योर आंसर, दिस वन. दे नीड, बिकॉज दे नीड डिटेल्ड इंस्ट्रक्शंस फ्रॉम ह्यूमंस, दे कैन नेवर लिव इंडिपेंडेंट लाइव्स. क्योंकि उनको ह्यूमंस की हेल्प की जरूरत पड़ती है, उनको ह्यूमंस जब ऑपरेट करेंगे, उनको कमांड देंगे, इंस्ट्रक्शंस देंगे, तभी वो काम कर पाएंगे. सो दिस इज द रीजन दे नीड डिटेल्ड इंस्ट्रक्शंस फ्रॉम ह्यूमन बींग्स टू ऑपरेट. दे कैन नेवर एज इट वर लीड इंडिपेंडेंट लाइव्स और रूल द वर्ल्ड. दिस इज योर आंसर. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 6. हाउ कैन कंप्यूटर्स हेल्प पीपल? No, this one. Question number 6. How would computers as translating machine help people? Computers कैसे help करेंगे लोगों की as a translating machine? Yes, question number 6, students. फाइंड आउट इसी पैराग्राफ में है आंसर आपका. यस कंगना, यस वंश, यस अनंत. ये देखो, दिस इज योर आंसर. यहां से रीड करते हैं, इट विल ऑल्सो बी पॉसिबल टू मेक टाइनी ट्रांसलेटिंग मशीन्स, की कंप्यूटर्स की हेल्प से हम टाइनी ट्रांसलेटिंग मशीन्स पॉसिबल है बनाना. इससे क्या होगा, दिस विल एनेबल पीपल who do not share a common language to talk to each other. So the first use is people who do not share a common language, they can talk to each other. ठीक है, जिनकी common language नहीं है. And the second is without any difficulty. And the second is they can read any foreign language. Okay? So these are the uses. These three lines. Yes, correct answer. Okay, next question is question number 7, students. What was the prediction of Sir Leon Bagrat about computers in the future? कि जो prediction करी थी वो expert थे automation के Sir Leon ने, उन्होंने क्या prediction करी थी computers के बारे में future के लिए? What was the prediction of Sir Leon? Yes, you can tell me the line number. Yes, Anand. उन्होंने क्या एक्सपर्ट दिया, देखो ये रहा. Here it is. Some years ago, an expert on automation, Sir Leon Bagrat, pointed out that it was a mistake to believe that these machines could think. उन्होंने prediction ये करी थी कि there is no possibility that human beings will be controlled by machine. Yes. एक तो ये आपका आंसर हो गया कि ऐसी कोई पॉसिबिलिटी नहीं है ह्यूमन बींग्स को कंट्रोल किया जा सकता है मशीन्स की हेल्प से. एंड दूसरी चीज, ये जो पहले भी एक आंसर में आया था, दे कैन नॉट रूल द वर्ल्ड एंड दे कैन नॉट लीड इंडिपेंडेंट लाइव्स, बिकॉज उनको क्या चाहिए, इंस्ट्रक्शंस चाहिए ह्यूमन से. सो दिस इज योर आंसर, दिस लाइन फर्स्ट एंड दिस वन सेकेंड. ओके, ये उनकी प्रेडिक्शन थी. फर्स्ट प्रेडिक्शन क्या है कि ये कोई पॉसिबिलिटी नहीं है ह्यूमन बींग्स को कंट्रोल कर सकती है मशीन्स. एंड सेकेंड इज, जो मशीन है, जो कंप्यूटर्स हैं, वो कभी भी इंडिपेंडेंट लाइफ नहीं जी पाएंगे. यस, हाउ वुड कंप्यूट हाउ कैन कंप्यूटर्स हेल्प पीपल गोइंग ऑन हॉलीडेज? क्वेश्चन नंबर 8, स्टूडेंट्स. हाउ कैन कंप्यूटर्स हेल्प पीपल गोइंग ऑन हॉलीडेज? सो those who are going on holidays, उनके लिए computers कैसे helpful हो सकते हैं? This is also in your paragraph. No, Anand, वो कुछ हो रहा है, that is something different. ये देखो paragraph में दिया हुआ है. People going on holiday could be informed about weather conditions. Yes, Kangana, correct answer. तो क्या है, जो लोग हॉलीडेज पे जा रहे हैं, छुट्टियों पे जा रहे हैं, उनको किस बारे में इंफॉर्मेशन मिल सकती है? वेदर कंडीशंस के बारे में, कि वहां पे वेदर कैसा है. सो दैट इज हाउ कंप्यूटर्स कैन बी यूज्ड फॉर पीपल हु आर गोइंग ऑन हॉलीडेज. ऑलराइट, नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, स्टूडेंट्स, इट इज अ क्वेश्चन ऑफ सिनोनिम्स. यू कैन से इट इज आल्सो बेस्ड ऑन द पैसेज.
Find a word from the passage which means the same as follow. So, first question is time for relaxation. Time for relaxation. इसके लिए पैराग्राफ में एक वर्ड यूज हुआ है. So you have to find that word. You have to find its synonym from the paragraph. Time for relaxation. No, कंगना, free time तो कहीं पे नहीं आया है. Time for relaxation क्या होता है? It is in the first paragraph. It is in this one. Second slide, second paragraph. I'm giving you hints. Find out. No, Anand. इस वाले paragraph में है. Find out, students. Time for relaxation. जिस time पे क्या करते हैं? हम relax करते हैं, chill करते हैं, थोड़ा सा, है ना? थोड़ा सा break लेते हैं अपने काम से. उसको क्या कहते हैं? Find it out from this paragraph. Yes, Vedant. Correct answer. Yes, Anand. You got it. Correct. इस पैराग्राफ में है स्टूडेंट्स आपका आंसर. यस फास्ट. नो कंगना. नो आकाशदीप. टाइम फॉर रिलैक्सेशन स्टूडेंट्स मींस ऐसा टाइम जिस टाइम में हम क्या करते हैं, रिलैक्स करते हैं, थोड़ा सा चिल करते हैं, अपने काम से ब्रेक लेते हैं, रिलैक्स होते हैं. यस नीति करेक्ट आंसर. क्या है वर्ड? लेजर. ये देखो ये वर्ड है ना यहाँ पे. इट मे एनेबल ह्यूमन बींग्स टू एंजॉय मोर लेजर. लेजर क्या होता है? रिलैक्स करना. ठीक है. सो दिस इज योर आंसर, लेजर. यस श्रद्धा. यस सरल. करेक्ट आंसर. सो पैराग्राफ को यू हैव टू रीड केयरफुली एंड यू हैव टू फाइंड दैट वर्ड. नेक्स्ट इज कॉम्प्लेक्स. ये तो ईजी है. इट इज ईजी टू स्पॉट कॉम्प्लेक्स. So what is the synonym of complex which is used in paragraph? Paragraph se batana hai. Correct answer Vedant. Complex. Yes, here is a word. Look. Ek word hai students yahan pe aapka complicated. So this is your answer. Yes, Anand, correct answer. Ye jo word hai, complicated and complex, they are similar. Okay. Next is efficient. And last one is example. Iska maine aapko pehle hi bataya tha, jab hum read karte paragraph. Efficient and example. Efficient. Ye bhi aapko same isi paragraph mein milega. Efficient. Start reading from here. यहां से मिलेगा. Yes, Saral, correct answer. So the next word is efficient. You have to find the synonym of efficient from this passage. This is the answer. Capable, ठीक है? Capable होना किसी चीज को करने के, efficient होना means सक्षम होना उस चीज को करने के लिए. Yes, Vedant, correct answer. And the last word is example. Correct answer, Saral. Example. Synonym of example from the paragraph. Correct answer, Anand. Synonym of example from the paragraph, students. Yes, Anand, this is the answer. So the answer is students instance. मैंने आपको बताया भी था read करते time. For instance means for example. So this is your answer. Yes, Kangna, correct answer. All right. So अब चलते हैं हम next question पे. देखो students, next question क्या है आपका? The following passage has not been edited. There is one error in each of the indicated lines. हर एक line है, एक passage है. उस passage की हर एक line में एक error है. ठीक है, वो error कुछ भी हो सकता है. Verb का, model का, कुछ भी हो सकता है. Spelling mistake का, कुछ भी. ठीक है, adjective का. And आपने क्या करना है? उसको find करना है और उसको लिखना भी है कि क्या error है. All right, उसको correction लिखनी है means. So चलो start करते हैं. Passage एक related है. पहले इसको थोड़ा सा understand करते हैं. When a diamond is found in the earth, its outside appear is rather dull. Then skillful hands make it into a sparkle gem we all know about. Means क्या बात हो रही है? Diamonds की बात हो रही है.
ठीक है, डायमंड्स का क्या क्या प्रोसेस रहता है, कैसे बनते हैं, क्या क्या करते हैं, सो पैसेज उसके बारे में है. सो हर एक लाइन में एक एरर है. चलो स्टार्ट करते हैं. ए, व्हेन अ डायमंड इज फाइंड इन द अर्थ. कंगना करेक्ट आंसर, चिन्मय करेक्ट आंसर, वेरी गुड. व्हेन अ डायमंड इज फाइंड इन द अर्थ. अनंत करेक्ट आंसर. क्या प्रॉब्लम है स्टूडेंट्स इस सेंटेंस में? When a diamond is found in the earth. Correct, Niti. No, Vedant. A diamond mein kya problem hai? No, Anant. When a diamond is found nahi aayega students. When a diamond is found in the earth. Found. Yes, Akashdeep. When a diamond is found in the earth. Aise wo is use ho rakha na yahan pe. When a diamond is found in the earth. Okay. All right. ये हो गया. Question B now. Second sentence read करते हैं. Its outside appear is rather dull. Vedant correct answer. Its outside appear is rather dull. No Akashdeep. Niti correct answer. क्या प्रॉब्लम है स्टूडेंट्स? अपीयर नहीं आएगा, अपीयरेंस आएगा. ठीक है, अपीयरेंस की इसकी क्या होती है? जब एक डायमंड पाया जाता है अर्थ में तो उसकी जो बाहर की अपीयरेंस होती है क्या होती है? काफी डल होती है. ऑलराइट, वैसा स्पार्कलिंग नहीं होता एक्चुअल में जैसा हम जब हमें दिखता है बाद में रिफाइंड होके. यशोदा करेक्ट आंसर. सो इट्स आउटसाइड अपीयरेंस इज रेदर डल. सरल करेक्ट आंसर. सो अपीयर नहीं आएगा, अपीयरेंस आएगा. सी नेक्स्ट सेंटेंस नाउ. देन स्किलफुल हैंड्स मेक्स इट इनटू. नो अनंत. स्किलफुल की स्पेलिंग स्टूडेंट्स यही होती है, एसके आई एल एफ यू एल, एसके आई डबल एल नहीं आएगा. कंगना करेक्ट आंसर. देन स्किलफुल हैंड्स मेक्स इट इनटू. चिन्मय करेक्ट आंसर. क्या प्रॉब्लम है इस सेंटेंस में? वर्ब चेक करो. यस वेदांत, क्या आएगा? मेक्स नहीं आएगा, मेक आएगा. वाई? हैंड्स क्या है? प्लूरल, तो क्या लगाएंगे हम? सिंगुलर वर्ब मेक. Then skillful hands make it into. Question D now. A sparkle gem we all know about. Niti correct answer. Chinmay correct answer. Very good. Question D students. Find out what is the error. A sparkle gem we all know about. Kangna correct answer. No Saral. No Niti. No Vedant. No Shraddha. फिर से चेक करो क्या प्रॉब्लम है. ये देखो स्पार्कल जो वर्ड है ये यहाँ पे एज ए वर्ब यूज हुआ है. स्पार्कल जेम नहीं आएगा, स्पार्कलिंग जेम आएगा. ठीक है, एडजेक्टिव आएगा. ऑलराइट, ये यहाँ पे स्पार्कल क्या है? इट इज वर्ब, ये नहीं यूज होगा. स्पार्कलिंग जेम makes it into a sparkling gem we all know about. Adjective. Okay. Next is, ये वही है, उसी से related है. Okay. Next sentence students. E, most diamonds are sawed into two and every half is shaped and cut. So what is the problem in this sentence? देखो ये sawed क्या होता है students? Saw. सो होता है ना, एस ए डब्ल्यू सो क्या होती है? वो जो ब्लेड सा होता है आरी जैसा, जिससे कट करते हैं हम. ठीक है, बहुत शार्प वाला एक ब्लेड होता है, एक टूल होता है. तो सॉर्ट का मतलब क्या है? दिस इज अ सेकंड फॉर्म, मींस उस टूल से जब कट किया जाता है पीसेस में. सो दिस इज अ सेकंड सॉर्ट, मींस कट करना. ठीक है, यूजिंग दैट टूल. नो अनंत, मोस्ट डायमंड्स आर सॉर्ट इंटू टू एंड एवरी हाफ इज शेप्ड एंड कट. चलो देखते हैं इसको कौन कौन स्पॉट करेगा इसको. ये एरर फाइंडिंग ही तो हो रही है स्टूडेंट्स, दिस इज एरर फाइंडिंग. एक टॉपिक हमने किया था एक बार क्लास में, एरर फाइंडिंग, एरर स्पॉटिंग. दिस इज एरर स्पॉटिंग. नो श्रद्धा, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, इस वर्ड में कोई प्रॉब्लम नहीं है. मोस्ट डायमंड्स आर सॉर्ट इंटू टू एंड एवरी हाफ इज शेप्ड एंड कट. अच्छा मैं बता देती हूँ, इसमें प्रॉब्लम है एवरी में. यस नीति करेक्ट आंसर. क्या आएगा एवरी की जगह पे? यस कंगना करेक्ट आंसर. यस वेदांत
करेक्ट आंसर. ईच हाफ इज शेप्ड एंड कट. एवरी नहीं आएगा स्टूडेंट्स, ईच आएगा. ईच, यस, ईच हम कब यूज करते हैं? दो या जब दो से ज्यादा चीजें होती हैं. ठीक है, एवरी हम कब यूज करते हैं? जब तीन या तीन से ज्यादा चीजें होती हैं. ठीक है, सो मोस्ट डायमंड्स आर सॉर्ट इनटू टू. अब यहाँ पे दो चीजों की बात हो रही है, वी विल यूज ईच. ऑल्सो वन मोर थिंग, ईच हम कब यूज करते हैं? जब हम इंडिविजुअल चीजों की बात करते हैं, जब हम सब चीजों को इंडिविजुअली सोच रहे होते हैं. बट एवरी हम कब यूज करते हैं? जब उन सब चीजों को एज ए कलेक्शन हम सोच रहे होते हैं. ओके, सो ईच आएगा. ईच हाफ इज शेप्ड एंड कट. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नाउ. इनटू द राउंड डायमंड देन लिटिल. करेक्ट आंसर वेदांत, इनटू द राउंड डायमंड देन लिटिल. नो श्रद्धा, राउंड में कोई प्रॉब्लम नहीं है. मोस्ट डायमंड्स आर सॉर्ड इनटू टू एंड ईच हाफ इज शेप्ड एंड कट. पूरा वीडियो देखने के लिए और लेटेस्ट एग्जाम अपडेट्स जानने के लिए डाउनलोड करें कैरियर डिफेंस स्कूल का एंड्रॉइड ऐप.